हेलो गाइस, सभी को मेरी नमस्ते आदाब। गाइस प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं वीडियो बनाती हूँ, इतनी मेहनत करती हूँ, आप कोई भी मुझे सब्सक्राइब नहीं करता। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। गाइस मैं बना रही हूँ आज फ़िश की सब्ज़ी, और देखिए कितनी आसान तरीके से और कितनी जल्दी बनेगी। गाइस आप भी अपने घर पर सब्ज़ी ये बनाइए, और ये बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाली है, और आप भी अपने घर पर बना के खाइए।